अदरक जिंजर भारतीय रसोई और पारंपरिक चिकित्सा का एक अभिन्न अंग है। इसमें जिंजरॉल नामक एक बायोएक्टिव यौगिक होता है जिसमें शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। अदरक मतली, नौसिया और उल्टी से राहत दिलाने में अत्यंत प्रभावी है, खासकर गर्भावस्था संबंधी मॉर्निंग सिकनेस या मोशन सिकनेस में। ये पाचन को सुधारता है, गैस और पेट दर्द को कम करता है। सर्दी, खांसी और गले की खराश में अदरक वाली चाय बहुत फायदेमंद होती है। यह मांसपेशियों के दर्द को कम करने और जोड़ों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में भी सहायक है।